ओडिशा को छुईबा को जाउछि मौसुमी वायु। 4 दिन पर पाग हवा को जाउछि अनुकूल। आश्वस्ति आनिबा को जाउछि वर्षा। ओडिशावासी हेबे खरा दाउरु मुक्त। तेबे आसंतु जानवा आजर हेडलाइंस वर्षा को नहीं कौन रही। ता पूर्व चैनल को एबे सब्सक्राइब करी पाखै थिबा घंटी चिन्ह को दबाई दियंतु। आश्वस्ति आनिबो एबे वर्षा। मौसुमी पाग पई अनुकूल होई गलानी। 4 दिन पर छुईब ओडिशा को मौसुमी वायु। आसंता 3-4 दिन भितर ओडिशा छुई पारे मौसुमी वायु एने पाणीपाग विभाग सूचना मिली। प्रथमे दक्षिण ओडिशा को प्रवेश करिबो, परे अन्य अंचल को स्पर्श करिबो दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु। भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र पक्षरु एभली सूचना दिया जायछि। ओडिशा रे मौसुमी वायु प्रवेश पई पाग अनुकूल रहिछि। साधारणतः जून द्वितीय सप्ताह रे दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु ओडिशा रे प्रवेश करिथाय। चलित थर निर्धारित समय पूर्व अंडमान एवं केरल छुईथिला मनसून। अन्यपटे चलित ग्रीष्म वर्तमान सुधा अंशुघात गलानी 36 जनकर जीवन। एहारी मध्य आश्वस्तिकर खबर आसी जाइछि समस्त ओडिशावासी को। 3-4 दिन पर ओडिशा को छुईबा को जाउछि मौसुमी वायु। सेपटे आहुरी 2 दिन धरी ओडिशावासी को खरा दाउरु हंतसंत हबाकू पड़िबो। 2 दिन जाए पश्चिम ओडिशा रे मध्य हिट वेव जारी रहिबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जायछि। तेबे आपण को अंचल केते मात्रा तापमात्रा वृद्धि अछि आपण माने दया करी कमेंट बॉक्स से कमेंट करी जणांतु एवं वर्षा आपण को अंचल हेउछि कि नाही ताहा मध्य जणांतु। तेबे रहुछि नमस्कार, जय जगन्नाथ।